ये हमारे पास पोलो आई है पेट्रोल, और जैसा कि आप देख सकते हो मैं इसको ऑन कर रहा हूँ, ये ना ईपीसी की लाइट आ रही, कुछ भी नहीं आ रही है, ठीक है। मैं चालू कर रहा हूँ, ये गाड़ी चालू नहीं हो रही है, ठीक है। यहाँ पे देखिएगा तो इसके मेन वाली लाइन में जो है करंट नहीं आ रही, सप्लाई नहीं आ रही, ये मेन वाली, ठीक है। अब इसको मैं डायरेक्ट 12 वोल्टेज देता हूँ, डायरेक्ट 12 वोल्टेज दो। ये डायरेक्ट 12 वोल्टेज पकड़ा और ये देखिए डायरेक्ट 12 वोल्टेज देखा और ये ऑन किया मैंने, ईपीसी की लाइट आ गई। अब मैं स्टार्ट करूँगा, ये देखिए गाड़ी जो है एकदम हाफ सेल्फ में जो है गाड़ी स्टार्ट हो गई है। गाड़ी जो है हमारी ये देखिए स्टार्ट कंडीशन में। तो इसका जो है वायरिंग चेक करेंगे, वायरिंग नहीं तो उसका मेन रिले ख़राब होएगा। थैंक यू।